18 साल की एज में क्लास 12 पास आउट्स के लिए 2 से 2.5 लाख का जॉब क्रैक करना इम्पॉसिबल है। हर दिन अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, डिग्री के बाद भी जॉब्स नहीं मिल रहे हैं। क्या आपका भी सेम कंसर्न है? बिहार का एक माप इंस्टीट्यूट जिसने पिछले 3 सालों में एविएशन इंडस्ट्री में 250 से ज्यादा प्लेसमेंट्स दिए हैं। मिलेनियम एविएशन एकेडमी which is located in SK पुरी, पटना। यहाँ एक्स कैबिन क्रू आपको ट्रेन करते हैं फॉर योर एविएशन करियर। साथ ही रेगुलर मॉक इंटरव्यूज एंड टेस्ट, और यहाँ आपको मिल सकता है अप टू 40% स्कॉलरशिप। फॉर मोर डिटेल बायो में लिंक है, उसे फिल करें और मिलेनियम एविएशन एकेडमी विल कॉन्टैक्ट यू।